नमस्कार, स्वागत है आपका। लोकसभा में नेता प्रतिपक्ष राहुल गांधी ने अपने व्हाट्सएप चैनल पर युवाओं को संदेश दिया है। उन्होंने कहा है कि देश में युवाओं के बीच बढ़ती आत्महत्या दर बहुत ही दुखद और चिंताजनक है। इस दौरान कांग्रेस सांसद ने देश में बढ़ती आत्महत्या के केस का भी जिक्र किया। उन्होंने कहा कि पिछले दशक में जबकि 24 आयु वर्ग के बच्चों की जनसंख्या 58.20 करोड़ से घटकर 58.10 करोड़ हो गई। छात्र आत्महत्याओं की संख्या चौंकाने वाले रूप से 6,654 से बढ़कर 13,044 हो गई। कांग्रेस सांसद राहुल गांधी ने कहा कि भारत आज सबसे बड़ी युवा आबादी वाला देश है, लेकिन अफसोस की बात यह है कि इस शक्ति को सही इस्तेमाल की सुविधाओं की जगह उन्हें कठिनाइयां और मजबूरियां मिल रही हैं। ये सामाजिक, आर्थिक और मनोवैज्ञानिक रूप से बहुत गहरी समस्या की ओर इशारा कर रहा है। कांग्रेस सांसद बीते कई दिनों से उत्तर प्रदेश में पेपर लीक को लेकर राज्य सरकार और केंद्र सरकार पर निशाना साध रहे हैं। उन्होंने कहा कि भयंकर बेरोजगारी, पेपर लीक, शिक्षा में भ्रष्टाचार, महंगी पढ़ाई, सामाजिक उत्पीड़न, आर्थिक असमानता, आज के विद्यार्थी ऐसी अनगिनत समस्याओं से जूझते हुए सफलता तलाशने की कोशिश कर रहे हैं। लोकसभा में नेता प्रतिपक्ष राहुल गांधी ने कहा कि मेरी सरकार से अपेक्षा है कि वे विद्यार्थियों और युवाओं के इस कठिन रास्ते को आसान करने की हर संभव योजना बनाएं। उनके रास्ते में बाधाएं नहीं, उन्हें समर्थन पहुंचाने की कोशिश करें। विद्यार्थियों के माता पिता और अभिभावकों से अनुरोध है कि उन्हें मानसिक समर्थन और प्रोत्साहन दें और देश के युवा साथियों से अपील है कि समस्याओं के विरुद्ध आवाज उठाओ, सवाल करो, अपना हक मांगो, डरो मत। मैं आपके साथ खड़ा हूं। आपके अधिकार दिलाने के लिए सड़क से संसद तक मैं लड़ता रहूंगा। अभी के लिए सिर्फ इतना ही। नमस्कार।